ਵਾਲੇ ਘੋੜਿਆਂ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਪਾਖਰ ਘੋੜੇ ਦੀ ਸੰਜੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਘੋੜਿਆਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਚਾਉਣ ਦੀਆਂ ਲੋਹੇ ਦੀਆਂ ਸੰਜੋਆਂ ਪਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਬਖਤ ਬਖਤਰ ਜਿਹੜਾ ਬਖਤਰ ਸੂਰਬੀਰਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰਾਂ ਤੇ ਲੋਹੇ ਦੀ ਸੰਜੋ ਪਹਿਨੀ ਹੋਈ ਏ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸੂਰਬੀਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਐਸੇ ਸੂਰਬੀਰਾਂ ਦੇ ਤਾਈ ਕੁੱਟਣਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮਾਰੀ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਮੈਦਾਨੀ ਜੰਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਾ ਘੋੜੇ ਬਚਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਲੋਹੇ ਦੇ ਤਾਰੂ ਲੋਹੇ ਦੀਆਂ ਕਾਠੀਆਂ ਚਾਰ ਚਫੇਰੇ ਵਾਸਤਲੀ ਪਾਈਆਂ ਨੇ ਨਾ ਸੂਰਬੀਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਲੋਹੇ ਦੇ ਵਸਤਰ ਪਹਿਨੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬਚਾਓ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਲਕੀ ਅਵਤਾਰ ਦੀ ਫੌਜ ਮੈਦਾਨੀ ਜੰਗ ਵਿਚ ਮਾਰੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਆਕਾਸ਼ ਵਿਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਗਿਲਜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਰੜੰਤ ਬ੍ਰਿਦ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਇਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਗਿੱਧ ਗਿੱਧਾਂ ਇਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਆਕਾਸ਼ ਵਿਚ ਰੜੰਤ ਬੋਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਪੁਕਾਰ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। ਡੈਣ ਜਿਹੜੀ ਉੱਚੀ ਸੁਰ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਲਕਾਰੀ ਮਾਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਗਣ ਹੋਰ ਸਪੂਰ ਫਰੀ ਗਗਨ ਅਗਾਂਹ ਗਗਨ ਆਕਾਸ਼ ਵਿਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਹੂਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਫਿਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਆਕਾਸ਼ ਵਿਚ ਇਲਾਂ ਵਾਂਗ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦੀਆਂ ਅਪਛਰਾਵਾਂ ਪਤਨੀਆਂ ਮੰਡਰਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਸਾਰਾ ਆਕਾਸ਼ ਪੂਰਿਆ ਭਰਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਅਵਲੋਕ ਸਭਾ ਲਗੀ ਸਵਾਹੇ ਲੰਬੀਆਂ ਲੰਬੀਆਂ ਬਾਹਾਂ ਵਾਲੇ ਬਲਵਾਨ ਬਾਹਾਂ ਵਾਲੇ ਸਵਾਹੇ ਸੂਰਬੀਰ ਲੰਬੀਆਂ ਬਲਵਾਨ ਬਾਹਾਂ ਵਾਲੇ ਸੂਰਬੀਰਾਂ ਦੇ ਤਾਈ ਅਵਲੋਕ ਦੇਖ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਜਾ ਲੱਗੀਆਂ ਜੀ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸ਼ਰਨ ਵਿਚ ਰੱਖ ਲਵੋ ਜਿਵੇਂ ਸੂਪਨਖਾ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਲਕਸ਼ਮਣ ਨੂੰ ਰਾਮ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸ਼ਰਨ ਵਿਚ ਰੱਖ ਲਓ ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਆਪਣੇ ਪਾਸ ਤਾਂ ਸੀਤਾ ਹੈ ਫੇਰ ਜੀ ਮੈਂ ਕਿਧਰ ਜਾਵਾਂ ਅਗੇ ਜਾ ਲਕਸ਼ਮਣ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲੈ ਉਹ ਲਕਸ਼ਮਣ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਜਾ ਲੱਗੀ ਉਹਨੇ ਸ਼ਰਨ ਲਾਉਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਉਹਦਾ ਨੱਕ ਵੀ ਕੱਟ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਉਹਦੀ ਗੁੱਤ ਵੀ ਕੱਟ ਦਿੱਤੀ ਪਰ ਆਖੋ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਐਸੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਵੀ ਆਇਆ ਉਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਜੀਵਨ ਦਿੱਤਾ ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਿੱਤੀ ਪ੍ਰਾਚੀਨ ਇਤਿਹਾਸਕਾਰ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ 12,000 ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿਚ ਭਾਰਤੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਨੂੰ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਹਮਲਾ ਕਰਕੇ ਛੁਡਾਇਆ ਤਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਸਭਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਥਾਂ ਟਿਕਾਣਾ ਦੱਸੋ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਚੰਬੇ ਦੀ ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਨੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕੀਤੀ ਕਿ ਉਹ ਉਸ ਘਰ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਪਸੰਦ ਕਰਨਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕੈਦ ਕਰਨ ਦੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਸਾਡੀ ਲੱਜ ਤੇ ਪੱਤ ਰੱਖਣ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਨਾ ਦਿੱਤਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਪੁੱਤਰ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਦਾ ਇਹੋ ਹੀ ਹੁਕਮ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਘਰ ਏ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਹੀ ਛੱਡ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ ਸਾਡੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਬੱਚੀਆਂ ਹੋ ਸਾਡੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਭੈਣਾਂ ਹੋ ਪਿਆਰਨਾ ਖੋਸ ਸਾਡੀ ਸ਼ਰਨ ਵਿਚ ਤੁਹਾਡਾ ਰਹਿਣਾ ਮੁਨਾਸਿਬ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਬਾਪ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿਚ ਰਹੋ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਪਤੀ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਵਿਚ ਰਹੋ ਪਿਆਰਨਾ ਖੋਸ ਰੀਵਾ ਇੱਥੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਹ ਦੇਵਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਪਛਰਾਵਾਂ ਨੇ ਸੂਰਬੀਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸ਼ਰਨ ਰੱਖ ਲੋ ਜੀ ਮੁਖ ਭਾਵਤ ਗਾਵਤ ਗੀਤ ਸੁਰੀ ਦੇਵਤਿਆਂ ਸੁਰੀ ਦੇਵਤਣੀਆਂ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦੀਆਂ ਪਤਨੀਆਂ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦੀਆਂ ਪਤਨੀਆਂ ਸੁਰੀਆਂ ਦੇਵਤਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਪਰੀਆਂ ਰਾਗ ਰਤਨ ਪਰਿਵਾਰ ਪਰੀਆਂ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦੀਆਂ ਪਤਨੀਆਂ ਅਪਛਰਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਮਨ ਭਾਉਂਦੇ ਸੁੰਦਰ ਗੀਤ ਗਾਉਂਦੀਆਂ ਹਨ ਗਣ ਪੂਰਸ ਪੱਖਰ ਹੂਰ ਫਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਅਪਛਰਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੂਰ ਅਪਛਰਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਕਾਸ਼ ਭਰਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਔਰ ਪੱਖਰ ਪਾਖਰ ਧਾਰਨ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸੰਜੋਵਾਂ ਪਹਿਨਣ ਵਾਲੇ ਸੂਰਬੀਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਰਨ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਪੱਥਰਾਂ ਆਕਾਸ਼ ਵਿਚ ਫਿਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਆਕਾਸ਼ ਭਰ ਗਿਆ ਭੱਟ ਪੇਖਤ ਪੋਤ ਹਾਰ ਹਰੀ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਭੱਟ ਪੇਖਤ ਸੂਰਬੀਰਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਦੇਖ ਕੇ ਹਰੀ ਸ਼ਿਵਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪਤਨੀ ਪਾਰਵਤੀ ਹੈ ਉਹ ਸੂਰਬੀਰਾਂ ਦੇ ਸਿਰਾਂ ਦੇ ਹਾਰ ਪਰੋਈ ਜਾ ਰਹੀ ਸਿਰਾਂ ਨੂੰ ਚੁਣੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਸਬਜ਼ੀ ਲੈਣੀ ਹੋਵੇ ਭਿੰਡੀ ਤੋਰੀ ਖਰੀਦਣੀ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਟਮਾਟਰ ਖਰੀਦਣੇ ਹੋਣ ਤਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਚੁਣੀਦੇ ਨੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਖੋ ਸ੍ਰੀ ਅੰਬ ਲੈਣੇ ਹੋਣ ਤਾਂ ਚੁਣਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੇ ਕੱਪੜਾ ਲੈਣਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਿਵੇਂ ਚੁਣੀਦੇ ਨੇ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪਾਰਵਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹਰੀ ਸ਼ਿਵਾਂ ਦੀ ਪਤਨੀ ਪਾਰਵਤੀ ਜਿਹੜੀ ਏ ਸੂਰਬੀਰਾਂ ਦੇ ਸਿਰਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਦੇਖ ਕੇ ਚੁਣ ਚੁਣ ਕੇ ਹਾਰ ਪਰੋ ਰਹੀ ਹੈ ਹਰਾਵਤ ਹਾਸ ਫਰੀ ਖਪਰੀ ਹੱਥ ਵਿਚ ਕਾਲੀ ਦੇਵੀ ਖੱਪਰ ਲੈ ਕੇ ਖੱਪਰੀ ਖੱਪਰ ਵਾਲੀ ਕਾਲੀ ਦੇਵੀ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਵਰਣਨ ਕਰ ਆਏ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹੱਥ ਵਿਚ ਖੱਪਰ ਲੈ ਕੇ ਹੱਸਦਿਆਂ ਹੱਸਦਿਆਂ ਹੈਰਾਵਤ ਹਿਣਕਦਿਆਂ ਹਿਣਕਦਿਆਂ ਕਹਿਣਾ ਖੋ ਸ੍ਰੀ ਵਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ੋਕ ਦੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਗਮੀ ਦੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਚਿੰਤਾ ਦੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਦੋ ਭਰਾ ਲੜਦੇ ਹੋਣ ਤੇ ਤੀਜਾ ਹੱਸਣ ਲੱਗ ਪਵੇ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂ ਹਿਣਕਦਾ ਹੈ ਗੁੱਸੇ ਨਾਲ ਵੀ ਤੇਰੇ ਤੈਨੂੰ ਹਾਸਾ ਸੁੱਝਦਾ ਹੈ ਕਹਿਣਾ ਖੋ ਸ੍ਰੀ ਵਾ ਤੁਝੇ ਅੱਠ ਖੇਲੀਆਂ ਸੂਝੇ ਹਮ ਬੇਜ਼ਾਰ ਬੈਠੇ ਹੈ
इस तरीके नाल हसदी होई हैरावत लंबेरा खुल के हसदी होई हैरावत हिणकदी होई खुल के हसदी होई जेड़ी काली देवी हाथ विच खपर लेके तुरी फिरदी है। दलगाहत बाहत वीर बिरण मैदाने जंग दे अंदर सूरबीर फौजां दे दलां नूं गौंदियां होईयां शस्त्र वाहुंदियां होईयां बहादुरां ते शस्त्रां दे बिरण जख्म लगाउंदियां होईयां तुरे फिरदे ने। प्रणपुर सो पश्चिम जीत रण कहंदे ने प्रणपुर सो पश्चिम जीत रण मैदाने जंग दे अंदर कलकी अवतार ने जेड़ा पछम दे मुल्कां नूं जितण दा प्रण कीता होया सी ओ कलकी अवतार दा पूरा हो गया। इवें उन्हें पछम सारा जित लेना कीता अरबां तो अगे तां होर कहंदे ने कोई मुल्क नहीं है फिर मुड़के उधर घूमन लग पैंदे ने। इवें पछम जेड़ा सी चौं दिशावां नूं जितना है उन्हें ते पछम दी जिता दिशा नूं जितण दा जेड़ा प्रण कलकी अवतार ने कीता सी ओ हुण पूरा हो गया। दोहरा इस तरीके नाल कलकी अवतार ने जिया जीत सर्व पश्चिम दिशा पश्चिम दी दिशा अरबा दे सारे मुल्क सारे जीत के दशन कीन प्यान दशन कीन प्यान दक्षिण दी तरफ कलकी अवतार ने फिर प्याना कीता दक्षिण दी तरफ हमला कीता। जिम जिम युद्ध तहां परा कहने जिस जिस प्रकार तिथे दक्षिण दी दिशा नु जीतन वास्ते दक्षिण विच युद्ध पिया युद्ध होया तिन तिन करो बखान दशमेश पिता जी कहने तिस तिस प्रकार असी अगे जाके वर्णन करांगे एवें ते दक्षिण विच जाके डेरे नहीं सन लाए एवे दक्षिण जाके नहीं सन बैठे इवों जिवें दक्षिण नूं फतेह करनगे दक्षिण दी दिशा नूं ओह विचार कल विचारांगे। इवें अज दे विचार दे नाल नाल ही कलकी अवतार दी तरफों पछम दी जेड़ी दिशा सी खास तौर ते अरबां दे सारे इलाके और उहनां दे नाल मिलवें इलाके कलकी अवतार ने जिवें फतेह कीते ने ओह विचार असीं सभनां ने सरवण कीता है। जिवें ओह दक्षिण नूं फतेह करनगे दक्षिण दी दिशा ते हमले करनगे ओह कल दे विचार तों असीं आरंभक तौर ते सरवण कर सकांगे। इन्हां विचारां नाल अज दा विचार समाप्त है। अनगिनत होईयां पुलां चुकां दी आप जी तों खिमा चाहांगा खिमा करना जी। जीत सर्व पश्चिम दिशा दक्षिण कीन प्यान जिम जिम युद्ध तहां परा तिम तिम करो बखान। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। सतनाम श्री वाहिगुरु साहिब जीओ रण जंपत जोधन जूझयं कल कंपत पीरा पीर पयं हड़ हंस हड़ हंसत हंसत हाथ दृढ़ा डल डोलस संकत शेष थरा। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। परम सत्कार सम्मान योग गुरु रूप खालसा सात संगत जीओ साहिब कमाल साहिब जमाल पीरान पीर मीरान मीर सरवरे कायनात कुल आलम दे सुल्तान राजान राज पानान पान देवान देव उपमा महान दे समर्थ साहिब तन तन सतगुरु आद श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी दी पावन पवित्र हजूरी विखे विराजमान हो के आप जी ने पावन पवित्र अमृत गुरबाणी जी दा रस बिना अमृत कीर्तन पंथ दे प्रसिद्ध कीर्तनिये पुरातन कीर्तनिये गुरमत कीर्तनिये भाई साहब भाई अवतार सिंह जी गुरचरण सिंह जी अते उन्हां दे जत्थे पासों अमृत कीर्तन सरवण करके आनंद माणिया है। संसार दे लोगां दा यह विचार है कि जदों भी कोई युद्ध जेतू हुंदा है जदों किसे नूं मैदाने जंग विच जित प्राप्त हुंदी जदों भी किसे दे राज दियां हद्दां चौड़ियां हुंदियां हन
उस मौके ते बहु गिनती दे लोग ओदे हुक्म नू उस दे फुरमान नू खिड़े मथे प्रवान कर दिया होया उस नू जी आया कहंदे मैदानी जंग विच जिन्हां लोगां दी जित हुंदी है शस्त्रां दी ताकत नाल ओ जित प्राप्त करदे हन। लोग अपने जीवन नू अपनी जिंदगी नू बचाण वास्ते उन्हां लोगां दी शरण प्राप्त करदे हन। ठीक कलकी अवतार दे इस तरीके नाल जेड़े पश्चिमी दिशा दे मुल्क सन खास तौर ते अरबां दे मुल्क उन्हां दे फतेह करन तों कलकी अवतार दा जय जयकार होया। उन्हें धर्म दे राज दा पश्चिम दी तज तरफ जय जयकार दा बोल बाला बुलंद कीता है। मैदानी जंग अंदर कलकी अवतार दा जिस तरीके नाल सत्कार अते सन्मान हुंदा है उसका वर्णन अज दे विचार विच दशमेश पिता धन गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज अपने मनोहर ते सुंदर पवित्र शब्दां द्वारा इंज करदे हैं। टोटक संत रण जंपत जोधन जो जयं मैदानी जंग दी जुहू दे विच इलाके दे विच थां दे विच बहुत सारे सूरबीर जेड़े ने ओ कलकी अवतार दा जन जय जयकार जपदे ने नाले कलकी अवतार दा नाम लैंदे ने नाले उन्हां दा नाम लै लै के उन्हां दा जय जयकार करदे हन नाम जपदे हन जय जयकार करदे हन। बाणी दे बोहित श्री गुरु अर्जन देव जी महाराज ने फरमाया जे अकाल पुरख वाहिगुरु जी दा नाम मन ते तन विच वस जावे ता एक ही नहीं सारे संसार दे लोग जय जयकार करन लग पैंदे। हर मन तन वस्या सोई जय जयकार करे सब कोई सोरठ महला पंजवा सबना नू जय जयकार ता प्राप्त हुंदी। कलकी अवतार भी धर्म दे बोल बाले ले धर्म दी रखिया ले धर्म दे विरोधियां नू मैदानी जंग विच मौत दे घाट उतार रहे हन। इसलिए बहुत सारे लोग सूरबीर उन्हां दा नाम लै लै के नाम जप जप के उन्हां दा जय जयकार करदे हन। काल कंपत जिस प्रकार डल झील जिस मौके ते धरती जेड़ी है थर थर आंदी है कंबदी है जिवे झील दा पानी कल झील दा पानी जिवे कंबदा है कहंदे ने इसे तरीके नाल मैदानी जंग दी जेड़ी धरती है ओ खून ते नाल डल झील वांग भरी हुई है। उस मौके ते पीर जेड़े कायर ने ओ अपीरता वाला निरपैता वाला पै तो निरपैता वाला वातावरण प्राप्त करके गर्ज रहे ने और उन्हां दी गर्जना दे नाल खून दे नाल भरी हुई धरती कल डल झील दे वांग कंबदी है थर थरांदी है जिवें कोई बर्तन पानी दा भरिया होवे उसनू हिलाइए ते पानी उछलदा है एवें युद्ध भूमि विचों सूरबीरां दी गर्जना दे नाल ओ खून थर थरांदा है। हाड़ हसत कहंदे ने हाड़ मुर्दा जेड़े शरीर ने विशेष तौर ते जिन्हां विच कहंदे ने रूह भूतां ते प्रेतां दी रूह दा प्रवेश हो जावे हसत हड़ हड़ा के खिल खिला के हसन दा नाम कहंदे ने हड़ हड़ाना हर खिल खिला के हसदे ने शूरबीर अते खिल खिला के हासे दे नाल हसदी है मृड़ा पार्वती देवी शंकर दी पत्नी काल जेड़ी है पार्वती ओ
खिल खिला के हासे दे नाल हसत हस रही है। डल डोलस संकट तेस थरा, इसे तरीके दे नाल कहंदे ने डल डोलस, जिवें झील जेड़ी है ओदा पानी डोलदा है। शेष नाग दे सिर दे उपर थिरा धरती, जिस वेले संकट संग दी कंपाए मान हुंदी है, उस मौके ते कहंदे ने के ए सारी धरती जेड़ी है ओ डोल रही है, डगमगा रही है। देव देख तलेख धन धन, देव ते मैदानी जंग दे युद्ध दे वातावरण नु देख दे हन, अते नाल ही नाल अपने आप नु धन धन लख दे विचार दे ने, क्योंकि ओ समझदे ने ए खुशकिस्मती दा मौका है कि सानू कलकी अवतार दा ए धर्म युद्ध देखण दा मौका मिलिया। एक पासे ओ धर्म युद्ध देख रहे ने, ते दूसरे पासे ओ महाशक्ति कलकी अवतार दा दीदार भी करदे हन, क्योंकि जे असी ए भी महसूस करदे हां जिन्हां ने इन्हां अखां नाल इन्हां नेत्रां दे नाल साहिब गुरु नानक देव जी महाराज जी तों लैके दसम पिच पिता तक पंच भूतक शरीर दे रूप विच दीदार कीते, ओ कितने खुश किस्मत होणगे, ओ कितने वडभागी होणगे। मौजूदा समय विच असी कई बारी बड़े फखर ते मान नाल बुजुर्गां तों पुछदे आं वी तुसी संत बाबा अतर सिंह साहब जी दे दर्शन कीते, संत बाबा नंद सिंह साहब जी दे दर्शन कीते, जां संत ज्ञानी सुंदर सिंह जी खालसा पिंडरां वालियां दे दर्शन कीते, पंथ रतन भाई साहब भाई रणधीर सिंह जी दे दर्शन कीते, जां पंथ रतन संत ज्ञानी गुरबचन सिंह जी खालसा जी दे दर्शन कीते। बड़े मान ते फखर नाल पुछीदा है, और जिन्हां ने इन्हां विचों किसे बुजुर्ग शख्सियत दा दीदार कीता होया हुंदा है ओह भी गौरव महसूस करदा है। ए ते कुछ गुरु दे दर ते प्रवान सिखां दी महापुरशां दी विचार है, जिन्हां ने गुरु साहिबाना दे दर्शन कीते होए होणगे ओह कितने क धन होणगे, ओह कितने क महान होणगे, उन्हां दी कितनी क तारीफ ते कितनी क वडियाई कीती जा सकदी है, कहा ही नहीं जा सकदा। इस वास्ते कहंदे ने कि उस मौके ते देवते अते दैन ए युद्ध देख रहे ने, नाले कलकी अवतार दा दीदार कर रहे ने, अपने आप नू तंता दे जोग देखदे ने कि असी तन हां, सानू गुरु दा कलकी अवतार दा दीदार प्राप्त करन दा मौका मिलिया है। प्यारा खोल श्री सानू कलकी अवतार दा दर्शन दीदार करन दा मौका मिलिया है। श्री गुरु प्रताप सूद ग्रंथ अते सौ साखी विच एक घटना दा जिक्र मिलदा है। रिवाल सर दी पवित्र धरती ते जिस मौके ते पहाड़ी राजिया ने हजूर दी तजवीज नू हजूर दी विचारधारा नू ना मंजूर कर दिता के ओ गुरु का अमृत पान करन वास्ते तां तैयार ने, पर एक कम होर कर लैन जे सानू कुछ रियायत दिती जावे, जे सानू कोई छोट दिती जावे। अज भी लोग कई बारी कह देंदे ने अमृत तां छक लैंदे आं पर जे शीशी पीण दी छोट मिल जाऊगी, अमृत तां छक लैंदे आं ते नाल चादरा बनन दी छोट मिल जावेगी, अमृत तां छक लैंदे आं होर कई किस्मां दियां ओह छोटां मंगदे ने, नहीं अमृत तां इक जीवन जुगत है जो गुरु नानक साहिब ते गुरु गोबिंद सिंह साहिब जी दे धर्म दे दायरे अंदर रह के जीवी जा सकदी, ओ जीवन जुगती है जो दसां सतगुरुआं पासों प्राप्त हुंदी है, ओ है अमृत दी दात। अमृत जीवन जुगत है, अमृत जेड़ा है ओ त्रिपत भुगत है, जिसनु पी के मनुख शरीरक तौर ते ही नहीं मानसिक तौर ते भी त्रिपत हो जांदा है। बुराइयां वल कोई भी मनुख रुड़ सकदा है, जदों भी कोई मनुख बुराइयां ते गंदे वहन विच रुड़ेगा मन दे कारण रुड़ेगा। जिस मनुख दी मानसिक तृप्ति हो जावेगी ओ मनुख कदे भी बुराइयां ते वहन विच नहीं रुड़ेगा। इसलिए अमृत जिथे जीवन जुगत है, अमृत ओथे मनुखता लई तृप्त भुगत है, मानसिक तृप्ति देण वाला आत्मिक तृप्ति देण वाला अमृत है। जदों किसे मनुख नूं प्राप्त हो जावे ओदी मानक संतुष्टता हो जांदी, ओ मानसिक तौर ते तृप्त हो जांदे ने, ताइयों ओदी नजर विच दुनिया भर दियां स्त्रियां देख पराईयां चंगियां मावां धीआं भैणां जाणे भाई साहब भाई गुरदास जी। ऐसा जीवन उसे मनुख दा बनेगा जिसकी मानसिक संतुष्टता ते मानसिक तृप्ति हो जावेगी। वरना भगत रविदास जी ने जिवें ए विचार बड़े साफ शब्दां विच कही है,
नाथ कछु न जाना, मन माया के हाथ बिकाना। तुम कहिए तहा जगत गुर स्वामी, हम कहिए कल युग के कामी। इन पंचन मेरो मन जो बिगाड़ियो, पल पल हर जीते अंतर पारियो। जत देखो तत दुख की राशी, अजो ना पत आए निगम पैसाखी। गौतम नार उमापत स्वामी, शीस धरन सहस पग गामी। इन दूतन खल बद कर मारियो, बड़ो निलाज अजू नहीं हारियो। कह रविदास कहा कैसे की जय, बिन रघुनाथ शरण का की ली जय। जय श्री रविदास जी। हां जदो गुरु ने बख्शिश की थी, अमृत दी दात त्रिवत भुगत बख्शिश की थी, ते मनुख इना कमजोरियां तो इना दूतां नु फतेह प्राप्त, इना दूतां ते फतेह प्राप्त करने में सफल हो गया। और उन्हें बड़ी नम्रता नाल आख्या, मैं इना पंजा पुरियाईयां नु जूड़ लिया, जूड़ के अपने वास कर लिया, पर अपने बल नाल नहीं, मेरे गुरु ने संसार दे अखाड़े विच उतरन तो पहला मैनु थापी दित्ती सी। हुण वी कुश्तियां हुंदियां ने, अज एक सज्जन कह रहे सन, सरदार करनैल सिंह जी, अखे लोग कुश्तियां देखण ते कबड्डी देखण आउंदे ने, होर गेमां देखण वास्ते तां कोई नहीं आंदा। बेनती कर रहे सन, अज भी कुश्तियां हुंदियां ने पुराने समय अंदर, अज भी कुछ जदों कुश्तियां हुंदियां ने उदों जेड़े उस्ताद हुंदे ने पहलवान, उन्हां दे शागिर्द छोटे पहलवान कुश्ती लड़न तों पहलां उन्हां दे गोड्यां नूं हथ लांदे ने ते ओह थापड़ी देंदे ने, जाओ पुत्र जाओ, जित के आउणा ठा के आउणा। इह आसीस देंदे ने गुरु अर्जन देव जी महाराज, ओह मिसाल दे के फरमांदे ने, मेरे गुरु पिता धन गुरु रामदास जी ने मेरे कन्न ते थापड़ा दिता। ए उस थापड़े दे बल द्वारा, अपने बल नाल नहीं, उना दे थापड़े दे बल द्वारा। नेते पंज जवान मैं गुर थापी दिती कंड जियो। श्री रात महला पंजवां अष्टपदिया, उना पंजा ते मैं फतेह प्राप्त कीती, उना नू जित लीता है। हां एदे वे छोट नहीं, ए ते एक मर्यादा है, एक विचारधारा है, एक आदर्श है, जिसनू खिड़े मथे सिर दे के प्रवान करने। सिर दे बदले अमृत प्राप्त हो जावे धन भाग, बड़ी बख्शिश है कि सतगुरु ने सानू अमृत दी दात सिर दे के बख्शिश कर दिती। इनकार कर दिता पहाड़ी राजिया ने, कहने लगे बोधी सिर ते रहन दियो, ते आ धोती पाण दियो, जन्यू गल विच रहन दियो, ते फिर नाल असी सुचता नाल भोजन खावांगे, तुहाडे सिखां दे नाल नीवी जाति वालियां दे नाल बैठ के खावांगे। नहीं जे वखरा सानू अमृत छका दियो तां छक लैंदे आ। हजूर मुस्कुरा पाए, कहन लगे ए तां नहीं हो सकदा, ए तां बहाना है, क्योंकि गुरु की बख्शिश प्राप्त करन तों इनकार करन दा एक सौखा तरीका है, एक आसान ढंग है। असा जद महापुरशां दा कोई बचन ना ना मनना हुंदा, चुप कर लेना, खलोते रहना, सामने हाथ जोड़ी रहने, सिर झुकाई रखना, बोलना ना। ना बोलने का मतलब एहो हुंदा सी, हां जी सत बचन ना करना, चुप खलोते रहना, मतलब विचों यही हुंदा सी भी ये गल असी नहीं करनी। प्याला खो श्री वाह, ये गल असी नहीं करनी, चुप रहना, कोई जवाब ना देना। और कई बारी महापुरशां ने कहना गुमसुम होके खलोते हुए जवाब क्यों नहीं देंदे, पर चुप। बेनती कर रहा सा, पहाड़ी राजे छोट मंगते सन। हजूर कहन लगे एक बहाना है, तुसी गुरु की बख्शिश प्राप्त करने वास्ते तैयार नहीं। अज ते मैं बख्शिश कर रहा हाँ, तुसी प्राप्त करन तो इनकार कर दे। वक्त आवेगा जदो मेरे सिखां दे अगे हाथ जोड़ के गल विच पल्ला पा के आखोगे अमर चुका दे, अमर दी दात दे दे, प्यारना खो श्री वाह। हजूर उन्हां दे इनकार करन तो पहाड़ां दी तरफ अगा कुछ होर वधे। एक पहाड़ उपर चले गए तो अचानक एक देव शख्सियत हजूर दे कदमा विच पहुंची। नूरी चेहरा, प्रसन्नता ही प्रसन्नता, और नूरानी जिंदगी ते जीवन। जेड़े लोग अंदरों पवित्र हुंदे ने उन्हां दे चेहरे दा भी रंग, वातावरण, ढंग कुछ होर हुंदा है।
हजूर नु आके नमस्कार कीती, मथा टेकिया। हजूर ने कृपा दृष्टि दे नाल देखिया ते नाल हजूर ने पुछया, भई तू कौन है, किथों आए, किस वास्ते आया। उन्हें आख्या, हजूर मैं रेवती दा पुत्र हां। वो अपनी माता दे संबंध विच कह रहे है, हजूर मैं रेवती दा पुत्र हां, मैं रेवती दा बेटा हां, मैनू रवाल कहंदे ने। हजूर कहन लगे, रवाल इथे किस तरह आए हैं। कहन लगा, जी आप जी दा दीदार करन वास्ते आया, मेरी माता ने बड़ी मेरे ते कृपा कीती है। मातावां अपने बच्चियां दा, अपनियां बच्चियां दा जीवन किस तरीके ते ढंग नाल बनांदियां ने, कायम करदियां ने। इस घटना तो असी कुछ होर भी समझ सकांगे। बच्चियां दी जिंदगी विच मां दी जिम्मेदारी बेशक वड्डी है, मगर जिस तरह बच्चे दी पैदाइश वास्ते बाप दा हिस्सा ते मां दा हिस्सा है, इवें ही बच्चियां दी जिंदगी विच भी मां ते बाप दोनों दा हिस्सा होवे ते जीवन महान बनदा है। प्याला खो श्री वाह, दोनों नू अपने बच्चे दियां जिंदगियां बनाने लई सोचना, विचारना ते ख्याल रखना जरूरी है, पर ज्यादातर जिम्मेदारी मां दे हिस्से आउंदी है। रवाल ने आख्या, हजूर मेरी मां ने आख्या, पुत्र तप कर। ते मैं अपनी मां दे बचन दे सामने आख्या सत बचन। सत बचन कह दिता, मैं अपने माता दे बचन दे सामने सत बचन कह के तप करन लगा। हजूर मैं इथे तीन युग तप करदा रहा ते ता मैनू राज प्राप्त होया। तपो राज, ते राज तो बाद फिर की आउंदा है, कहंदे ने नरक। तपो राज, राजो नरक दी प्राप्ति हुंदी है। मैं तीन योग तप कीता है, फिर मैनू इस धरती दा राज भाग प्राप्त होया। मैं बड़ा लंबा समा राज कीता ते फिर मेरे ते जच्छा ने हमला कीता, मेरे ते जच्छ हमलावर होए और उन्हां ने मैनू अपने इस राज विच्चों बाहर कढ दिता। हजूर मैं आप जी दी शरण विच आप पासों मदद मंगण वास्ते आया हां, आप दी मदद आप दी सहायता लई मैं आप जी दे चरणा विच हाजिर होया हां, आप मेरी मदद करो। मैं आप जी दी मदद दे नाल इना जच्छा पासों अपना राज भाग दोबारा प्राप्त करना चाहंदा हां। आप जी दे दर्शन दीदार करके मैं बख्शिश प्राप्त करके उस समय दी उड़ीक विच हां, जदों कलकी अवतार आवेगा मैं उदों तक कलकी अवतार दी उड़ीक करदा रहांगा। प्याला खो श्री वाह, ते फिर जदों आप आओगे, जदों आप संसार अंदर प्रगट होवोगे, मैं उदों 10,000 फौज नाल लेके आप जी दी सेवा विच हाजिर होवांगा। आप दे धर्म शुद्ध विच मैं 10,000 फौज नाल लेके आप जी दी चरण शरण विच हाजिर होवांगा। रवाल ने बेनती कीती, जे अज भी तीर्थ है प्रसिद्ध रवाल सर, इस स्थान दे दर्शन दीदार करन दा मौका मिलिया, बेनती कर रहा सर, जदों आप प्रगट होवोगे उस मौके ते 10,000 फौज नाल धर्म युद्ध विच शामिल होवांगा। हजूर ने रवाल दी बेनती प्रवान कीती, अपनी कमान संभाली, ओदे विच तीर सिन के जदों हजूर छड्डन लगे तां कहिंदे ने उस मौके ते जच्छां दा राजा अणगिणत जच्छां दे नाल सतगुर देव जी दे चरणां विच आसमान दी तरफों नीचे उतर